हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हर स्लिमबाचिया की लाइफ स्टाइल और बायोग्राफी के बारे में तो इस वीडियो को पूरा देखना वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और सेयर करना रियल नेम है हर्स लिंबाचिया, निक नेम है हर्शू, प्रॉफेशन से ही एक राइटर, प्रिड्यूशर, होस्ट, एक्टर है इनका जनम 30 जनवरी 1987 को मुंबई महारास्ट इंडिया में हुआ था 2022 के साब से इनकी एज 35 यर हो चुकी है अब इनके फिजिकल स्टेटस के बारे में देख लेते हैं तो इनकी हाइट लगभग 5 फूट 8 इंच है आई कलर डार्क ब्राउन, हेर कलर ब्लैक है नेशनल्टी से ये इंडियन है, रिलीजियन से ये हिंदू है अब इनके एजुकेशन के बारे में देख लेते हैं तो इनों ने अपने स्कूल की पढ़ाई, सरदार वरलब भाई पटेल, विभीद लक्षी, विध्याल्यय, कांडी वली, बैस्ट मुंबई से की और कॉलिज की पढ़ाई, के इस सर्फ कॉलिज मुंबई से की एजुकेशन क्वालिफिकेशन इनोंने ग्रेजुएट की हुई है अब इनके करियर के बारे में देख लेते हैं हर स्लिम बाचिया ने अपने करियर की सुरुवात आप्टिम स्टीग एंटर्ट्रेर्मेंट इंडिया प्राइवेट लिमिटीड जिसमें ये कॉमेडी सो सरकस के राइटर थे कॉमेडी नाइट बचाओ के लिए इनोंने कुछ डायलोग लिखे इनको हाँ कोई पहचान नहीं मिली थी जब इनोंने 2017 में अपनी प्यान से भारती सिंग के साथ फेमस डान्स रियल्टी सो नचबली एट में पार्टिसिपल लिया और इस सो में ये शिक्स रन अप भी रहे इसी साल में हर्स ने एच थ्री प्रोडेक्शन कंपनी भी खोली और ये 2019 में फ्रीयर फैक्टर खत्रों के खिलाडी सीजन 9 में एजा कंटेंस्टेंट आए और इन्होंने एजा होस्ट डेब्यू किया खत्रा खत्रा सो जिसमें ये प्रिड्यूशर और राइटर भी थे और इन्होंने काफी सारे रियल्टी सो होस्ट किये हैं जिनके नाम है इंडियास बेस डांसर हम तुम और क्वार्ट टाइन फियर खत्रों के खिलाडी मेड इन इंडिया बिग बोस डांस दिवाने सीजन 3 और अब ये हुनरबास देश की सान को भी होस्ट खड़ने वाले हैं और इन्होंने एजर राइटर फिल्म में डेब्यू किया पी एम मोधी इनकी वाइफ का नाम है भारती सिंग और इनकी मैरीज 3 दिसंबर 2017 में हुई थी अब इनके होबीस के बारे में देख लेते हैं तो इनको ट्रेवलिंग और राइटिंग पसंद है अब इनके हाउस के बारे में देख लेते हैं तो ये मुंबई महारास चिंडिया में रहते हैं इनके फेवरेट राइटर देख लेते हैं तो इनके यह लग आपको यह वीडियो पसंद आयोगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आये तो यह पसंद आये देशकों लाइक और सेयर करना थैंक्स फौर वॉचिंग